साथियों, आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम आपको फीटल डॉपलर डिवाइस के बारे में बताने वाले हैं। फीटल डॉपलर डिवाइस एक ऐसी कृत्रिम अल्ट्रासाउंड ट्रांजिशनल डिवाइस होती है जिसके माध्यम से हम डिलीवरी से पूर्व यानी कि 12 वीक पर फीटल हार्ट रेट असेस कर सकते हैं। इसके माध्यम से हम यह भी पता लगा सकते हैं कि फीटल कहीं डिस्ट्रेस में तो नहीं है या फीटल की हार्ट एक्टिविटी कैसी है। आइए जानते हैं फीटल डॉपलर के सभी पार्टों के बारे में। इस भाग को प्रोब के नाम से जाना जाता है। इसमें एक सेंसर लगा होता है जिससे हार्ट रेट असेस होती है। इसके बारे में अभी हम और बताएंगे आपको। ये स्विच ऑन का बटन है तथा ये वाला बटन बैक लाइट चेंजेबल बटन है और ये इससे वॉल्यूम कम और ज़्यादा कर सकते हैं। ये मोड बटन है, इससे मोड चेंज होता है। इससे वापस बैक मेन्यू में जा सकते हैं। इसके इधर हेडसेट जैकेट होता है। ये चार्जर जैकेट है। देखिए, इसको चलाकर भी बताते हैं आपको कैसे चलता है, कैसे काम करता है। ये यहाँ से ऑन होता है। ये हमने आपको बताया पावर बटन है। इससे बैक लाइट चालू होती है। ये देखिए, पीछे की बैक लाइट चालू हो गई। स्क्रीन के ऊपर लाइट आ जाती है इससे। और इससे वॉल्यूम ये 3 दिख रहा है इधर, ये बढ़ जाएगी 5 तक हो जाती है। ये देखिए, ये 5 तक इसकी 7 होती है। इसमें 7 तक इसकी वॉल्यूम बढ़ जाती है। इसमें एक स्कैनर लगा होता है जिसके माध्यम से ये अच्छे से जेली लगा के एब्डोमेन पर लगाते हैं तो अच्छे से फीटल हार्ट को असेस कर सकता है। ऐसे लगाते हैं पेट पर, एब्डोमेन पर लगाने के बाद अच्छे से फीटल हार्ट असेस हो जाती है। ये इसका चार्जर है। इसमें जेली है जिसका फीटल हार्ट चेक करते समय यूज लेते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आगे भी इसी प्रकार के वीडियो आपको मिलते रहें, इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू दोस्तों।